हमारा शेफ। टुडे वी आर फ्राइंग सम चिकन। ये हम लोग अपना कुछ बाज़ार से चिकन ख़रीद के लाए थे, उसको फ्राई कर रहे हैं। और ये तकरीबन तीन किलो की गोश्त है और ये बोनलेस चिकन है सारा। ये फ्राइड, दिस इज़ फ्राइड चिकन। ये चिकन फ्राइड है और ये हम लोग इसको फ्राई कर रहे हैं। इसमें आपने कॉर्नफ्लोर लगाना है। और ये हमारा सामने शेफ़ खड़ा है वो जुनैद साहब हैं और ये हम लोग काम कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ पक रहा है जनाब चिकन मंचूरियन और साथ में बकरे का गोश्त पक रहा है इसमें प्रेशर कुकर में। अच्छा, बीफ का गोश्त पक रहा है और साथ में जनाब हम पकाएंगे खीर। ये हमारा शेफ़ है और ये हमारे जुनैद भाई हैं, ये भी इक्वल टू शेफ़ हैं। ये बहुत अच्छा कुक हैं, बहुत अच्छा खाना बनाते हैं, ये सब काम कर लेते हैं। इज़ अ वेरी गुड ऑलराउंडर। और ये हमारा शेफ़ है, दिस इज़ अवर शेफ़ गुलाम मुस्तफ़ा। और ये बहुत अच्छा माशाल्लाह शेफ़ है। और अभी ये जनाब कोई काम करने जा रहे हैं, कटिंग वगैरह कुछ करेंगे। और ये जनाब अभी हम लोगों ने चिकन फ्राई तकरीबन होने वाला है हमारा। और द क्रंची बोटी इज़, और बीफ भी ऑलमोस्ट जनाब रन हो चुका है, गल चुका है। और हमने इसको काफ़ी ज़्यादा प्रेशर कुकर में तकरीबन 25 से 30 मिनट आप लगाएंगे तो ये बिल्कुल गल जाएगा। ये हमारे जुनैद भाई हैं, ही इज़ डूइंग सम वर्क। और अभी हम शेफ़ से आपकी मुलाकात करवाते हैं। दिस इज़ अवर शेफ़ मुस्तफ़ा। और ये अभी जनाब काट रहे हैं बादाम। ये डूइंग सम कटिंग ऑफ बादाम्स। ये बादाम आप लोगों को बताता चलूँ कि ये जनाब हम लोग खीर बनाएंगे। ये इसके लिए हम चीनी भी लाए हुए हैं। और ये अभी हमारे यहाँ पे बनेगी बादामों वाली खीर। तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब दिस चैनल, प्रेस द बेल आइकॉन। दिस इज़ अवर शेफ़ मुस्तफ़ा, दिस इज़ जुनैद साहब। और इंशाअल्लाह किसी और वीडियो के साथ मुलाकात करेंगे। उमर अशरफ को इजाज़त दीजिएगा इस बहुत ही खूबसूरत और अच्छी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़ करेंगे आपको।